हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं आरती नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। एक पल का एहसास बनकर आते हो तुम, एक पल का एहसास बनकर आते हो तुम, दूसरों ही पल में उड़ जाते हो तुम। जानते हो तन्हाइयों से डर लगता है हमें, जानते हो तन्हाइयों से डर लगता है हमें, फिर भी तन्हा छोड़कर चले जाते हो तुम, फिर भी तन्हा छोड़कर चले जाते हो तुम।